श्री साईबाबा संस्थान विश्वस्त व्यवस्था शिर्डी येथील साई आश्रम एकमध्ये दिल्ली येथील साईभक्त श्री अनिल गुप्ता यांच्या माध्यमातून साईभक्तांच्या सुविधेसाठी शंभर डस्टबिन देणगी स्वरूपात देण्यात आल्या यावेळी साई संस्थांचे प्रशासकीय अधिकारी सन्मानिय भोसले साहेब तसेच साई आश्रम एकचे प्रमुख सन्मानिय विजय वाणी त्याचप्रमाणे फायर फायटरचे अधीक्षक सन्मानिय प्रतापजी कोते पाटील व साई आश्रम एकचे मॅनेजर सन्मानिय बापूसाहेब शिंदे आदी मान्यवर उपस्थित होते मेरा नाम अनिल अनिल्ता है कैसा ही भाई हूँ दिल्ली से यहाँ पर दो हज़ार पाँच से मैं आता हूँ दो हज़ार सत्रह से हर महीने में यहाँ पर आता हूँ सत्रह भी मैंने नगर पंचायत को यहाँ पे दो सौ दर्शन दिया था साफाई के लिए तीन नंबर चार नंबर गेट के आसपास पास जितनी भी दुकाने हैं ना उनके आसपास पास लगाने हैं तो हर महीने हम सौ लोगों को फ्री यात्रा करते हैं यहाँ पर भी हमारे जो यात्री लोग आ कर रहते हैं भक्ति निवास में वो एक दो बार देखा तो भेवानी सर से मिला इन्होंने अगर आप दे सकते हो तो सौ दर्शन दे दें तो मैंने मिलेगा बिल्कुल देंगे तो हमारी कोशिश है कि ते कहीं भी कोई कहा जाए किस लिए कोशिश करते हैं कि हो जाए आगे भी कोई सेवा होगी किसी तरह की कोई भी है उसके लिए भी बिल्कुल याद रहे मेरी कोई काम होगा आगे भी कराई भक्त श्री अनिल जी गुप्ता यानी साई आश्रम दस्तक दिन भेटे दिखे है जैनी आवश्यकते प्रमाण या सायाश्रमले जे संस्था से सर्वत मोटा निवासस्थान है यह संख्या पण मोठ्या प्रमाणात असते आणि स्वच्छतेला महत्त्व देत असताना असे डस्टबिन जे आहेत त्यांच्यात फार मोठा उपयोग होणार आहे अनिलजी गुप्ता यांच्या साईभक्तीमुळे आमच्या आम्हाला आणि संस्थांना तसेच संस्थांच्या सर्व कर्मचाऱ्यांना कामात खूप मोठा मिळाला आहे मी संस्थांतर्फे त्यांचा खूप खूप हार्दिक आभार मानतो आणि त्यांनी वेळोवेळी अशीच मदत करावी या अपेक्षा व्यक्त करतो ओम साहेब आमारे मित्र भी हे और साई भक्त हे अनिल गुप्ताजी उन्होंने शिरडी में बहुत सारे शिरडी और सिंगनापुर है त्रंबाकेश्वर है उधर बहुत सारे डोनेशन दिए इधर के इंचार्ज है वानी साहब तो डस्टबिन की इधर उन उनको कमी दिखाई दी तो उन्होंने पूछा वानी साहब को डस्टबिन चाहिए क्या तो उन्होंने कर दी और उन्होंने सौ डस्टबिन दी इसलिए साई बाबा संस्थान की तरफ से हम उनके शुक्रिया अदा करते हैं उन्होंने साई बाबा संस्थान के आश्रम डिपार्टमेंट के लिए तो सौ डस्टबिन दिए संस्थान की तरफ से मैं उनका आभार प्रकट करता हूँ